नमस्कार साथियों, सेकेंड शिफ्ट की टाइपिंग स्टार्ट होने वाली है और उससे संबंधित यहाँ पे पूरी डिटेल हम लेकर आए हैं। हमारी 5 कैंडिडेट से बात हुई जो यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट देने आए हैं 29 जुलाई की, और उनसे मैंने कुछ बातें की, उसके बारे में यहाँ आपको बताएंगे। और हम आपको बता दें कि जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग चल रही है और इसमें से संबंधित आपको कोई भी क्वेरी या क्वेश्चन रहते हैं तो आप हमें बेझिझक पूछ सकते हैं। हम आपके सभी सवालों के जवाब देंगे। ठीक है, तो आप कमेंट कीजिए कोई भी क्वेरी रहती है। अभी हमारे साथ जो हैं व्यक्ति, उनके नाम हम बता देते हैं। तो हमारे साथ 7 लोग हैं। नंबर 1 पे बात करें तो रजनीश जी हैं। रजनीश जी से मैंने बात की, ठीक है। और दूसरे नंबर पे बात करें तो गुड्डू जी हैं, ठीक है। तीसरे नंबर पर बात करें तो रिंकेश जी हैं। और चौथे नंबर पर बात करें तो प्रियंका जी हैं। और 5वें नंबर पर बात करें तो शीला जी हैं। इन 5 लोगों से मैंने बात की और मैंने इनसे अनुभव साझा किया और उन्होंने बताया कि मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ टाइपिंग के लिए और देखते हैं क्या होता है टाइपिंग में। तो उन्होंने यही बताया कि अभी हम टाइपिंग लेके आएंगे तो आपको रिव्यू अवश्य देंगे और उनके रिव्यू के आधार पे हम नेक्स्ट वीडियो लेकर आएंगे। और साथ ही उसमें कितने स्टूडेंट फेल हुए, पास हुए, ये सब जानकारियाँ आपको मिलने वाली हैं। तो बिना देर के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन ऑन कर लीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।